ब्रश जो है कितने दिन के बाद चेंज करना चाहिए और क्यों चेंज करना चाहिए। 2 वजह तो हमने समझ लिया। एक तीसरी और वजह है जिसमें कि आपको 3 महीने का इंतज़ार नहीं करना है। जब आपको सर्दी जुकाम हो, कोल्ड कफ हो, उस केस में आप जैसे आपका सर्दी जुकाम खत्म होता है तो आप कोशिश करो कि आप अपना टूथब्रश भी चेंज कर लो। इसके पीछे कारण क्या है ना कि जब हमें सर्दी जुकाम होती है उस टाइम में जब हम ब्रश करते हैं तो हमारे माउथ का जो इन्फेक्शन है वो हमारे टूथब्रश में भी ट्रांसफ़र होता है। जैसे ही हमारा बॉडी रिकवर होता है तो टूथब्रश से जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है एक हाइयर चांस है कि वो हमारे बॉडी में फिर से इन्फेक्शन हो और